क्या आप भी यार मैकबुक यूजर हो और अपनी इंटरनल हार्ड ड्राइव से परेशान हो गए हो, जो कि हमेशा कम पड़ने लगती है, और सोच रहे हो कि यार किस तरीके से अपग्रेड कराएं, लेकिन अपग्रेडेशन का आपको कॉस्ट बहुत ज्यादा आ रहा है। तो मैंने क्या किया, मेरे पास ये मैकबुक एयर है जो कि मैंने 2018 में खरीदा था और ये 2017 का मॉडल है, और ये 128 जीबी का था और हमेशा इसको प्रॉब्लम होने लगती थी। तो मैंने क्या किया, मैंने इसको हार्ड ड्राइव अपग्रेड कराई, और किस तरह से अपग्रेड करानी है ये मैंने वियतनाम में कराया है और आज की वीडियो में आपको सारा शेयर करने वाला हूं। तो आज का वीडियो मैकबुक अपग्रेड के लिए है। अगर आप लोगों में से किसी के पास मैकबुक है और अपनी हार्ड ड्राइव इंक्रीज कराना चाहते हैं कम पैसों में, तो ये वीडियो आपके लिए। और वही बात हुई है इनसे, और जो हार्ड ड्राइव का मेरे को बताया है तकरीबन 1 टेराबाइट का, बिलीव नहीं करोगे 1 टेराबाइट वन, उसके साथ एक एडाप्टर लगेगा। इज इट ओके? Yes, it's ओह okay. वाओ, ओह वाओ, Okay, let's check again. यस सर। 8 GB 1.4 storage. Thank you so much my friend, you made my day today. मैंने तो काफ़ी जगह चेक किया यार, मतलब कि ऑनलाइन में कि आपको अगर अपनी मैकबुक है तो उसको कितने पैसे लगेंगे, तो हर जगह मेरे को 10,000 15,000 बता रहा था। अब यहाँ के हिसाब से मेरे को तकरीबन 2,100 यानी कि 6,000, 6,000 में 1 टेराबाइट अपग्रेड हो गई भाई। ये हमने सर, It is you want, right? यस सर, Please थैंक यू change. सो मच। क्या आपको मालूम है ये वियतनाम की वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलेटेड सिटीज में से एक है, और यहाँ की जो पॉपुलेशन है वो तकरीबन 9 से 11 मिलियन के आसपास की है। मैंने मर्चेंडाइज दिखाई रहे हैं तो पूरा भी दिखा दें। ये तो देखो, ये तो हमारा लोगो हो गया। वो 2019 के बाद ऐसे कैड़े वाली ट्रिप हमने कभी लगाई ही नहीं। दोबारा से शुरुआत हो रही है, मजा आ रहा है भाई। हम आए हुए हैं भाई साहब यहाँ पे भारतीय भोजन करने के लिए। भाई हमें लेके आए हैं पांडे जी, ये रेस्टोरेंट। ये तो बात है भाई, लोग इनसे मिलो। हाय गाइस। हाय गाइस, नाम तो बताओ सर अपना। हाँ, मेरा नाम अरिजीत बैनर्जी है। अनिर्जीत बैनर्जी। अरिजीत सिंह होता तो मैं आपको गाने की डिमांड जरूर बोलता। बैनर्जी साहब केमन अच्छी? भालो अच्छी है। भालो अच्छी है। अरे दादा एक बार बताओ क्या काम करते हो? दादा एक तो होल्ड करो। जय महाराष्ट्र। जय महाराष्ट्र, जय शिवाजी। हाँ भाई, बात ऐसी है, वियतनाम की तंग गलियों से आपका स्वागत है और हम आपको वेलकम करते हैं वियतनाम की सिटी साइगोंग यानी कि हो ची मिन्ह में। हम पहुंच चुके हैं हो ची मिन्ह, और जो है शुरुआत हमारी रोड ट्रिप की बड़ी खतरनाक हो चुकी है, साथ साथ बड़ा ही खतरनाक हमारा खर्चा हो चुका है। मतलब हो चुका क्या है, होने जा रहा है। मैं जा रहा हूँ यहाँ पे मेमोरी जोन। काफ़ी समय आप लोगों को कंप्लेंट कर रहा था मैं काम नहीं कर रहा हूँ, और मेरा लैपटॉप जो है थोड़ा सा वो चल रहा है, प्रॉब्लमेटिक चल रहा है। तो मैंने अपनी सिटी में देखा तो मेरे को कुछ नहीं मिला। यहाँ पर ये है मेमोरी जोन, ठीक है। और अगर आप वियतनाम में आते हो, अगर आपको अपनी हार्ड ड्राइव्स वगैरह जो है किसी भी लैपटॉप वगैरह की आपको इंक्रीज़ करवानी है, तो मेरे ख्याल से ये बहुत ही अच्छा वाइबल ऑप्शन है आपके लिए। क्योंकि जैसे मैकबुक मैं यूज़ करता हूँ, तो मैकबुक के लिए मैं जैसे यहाँ पर मैंने ऑनलाइन वगैरह काफ़ी कुछ चेक किया, तो ऑनलाइन में मेरे को ज़्यादा कुछ प्राइसेस वगैरह इधर उधर मिले थे, और लोकल जब पता किया ना मैंने मैकबुक वगैरह से,
तो भाई साहब वहाँ पर सारी की सारी सेकंड हैंड ये वो, तो मैंने शॉप्स वगैरह में ढूंढना स्टार्ट किया। तो यहाँ पे काफ़ी सारी ऑनलाइन जो है ना इस तरीके की काफ़ी मतलब कि मानने वाली एक बात ये है कि वियतनाम एक छोटी सी कंट्री होने के बावजूद भी ना ऑनलाइन में बहुत खतरनाक तरीके से आगे है। पहले हम यहाँ पर चलते हैं मेमोरी जोन में और अपने यहाँ पर लैपटॉप इनको देते हैं। इनसे मेरी पहले से बात हो चुकी है, तो अपग्रेड करने के लिए बस इनको देना है। हमने तो ऐसे लगा दिया है, लेकिन ये देखो एकदम सटा सटा के। यहाँ पर जो है ना पार्किंग सर्विस वो भी बड़ी खतरनाक है। हर दुकान पे एक पार्किंग सर्विस है। ओके, तो देखो मेरे को बोल रहा है कि आप जाओ, मैं देख लूँगा आपकी बाइक। तो आप कहीं भी चले जाओ, एक कॉफ़ी शॉप में भी जाओगे ना तो आपको ऐसे पार्किंग सर्विसेज बड़ी प्यार से मिल जाती है। अच्छा ये है, हेलो। हाँ तो ये शॉप है, तो हमारा लैपटॉप उधर कहीं दिया हुआ है। हाँ तो भाई बात हुई है इनसे, और जो हार्ड ड्राइव का मेरे को बताया है तकरीबन 1 टेराबाइट का, बिलीव नहीं करोगे 1 टेराबाइट 1.7 और उसके साथ एक एडाप्टर लगेगा। तो एडाप्टर का तकरीबन 400 मेरे को, जो हिंदी। इज इट ओके? Yes, it's ओह okay. वाओ, ओह वाओ। Okay, let's check again. यस सर, सॉरी। ब्रदर्स एंड सिस्टर्स एंड फ्रेंड्स, ये हमारा भाई साहब खतरनाक मोमेंट है हमारी जो है। Your old SSD is here. My old SSD is here. Yeah. Okay. Yeah. What's your name, my friend? Can I? Just call me Slap. Huh? Call me Plum. Clum. Yeah. Okay. Nice. Okay. Nice. Oh wow. Shut and start. It's not have the button. Doesn't have a button. Yeah. Okay, it's done. I'm ready. About Mac. 8 GB. 1.4 storage. Thank you so much, my friend. You made my day today. No problem at all. Yeah. Is there any operating system, test we can run? Okay, this type. मैं देख रहा हूँ कि स्पीड टेस्ट वगैरह अगर हो जाए। 9 तारीख हो गई 8 Vô wifi giùm anh trước đi. So you just log in your Apple ID. So and next you Just download the Black Magic with that. Okay, so just Apple ID. 1 second भाई। Easy to carry this in my bag rather than carrying so much of big plastic. भाई कहानी ऐसी हुई है कि एप्पल आईडी मांग रहे हो, मेरे को एप्पल आईडी याद नहीं है, तो बिलिंग करवाते रहे हैं और अपना जो है लैपटॉप टेराबाइट हो गया। तो भाई साहब खतरनाक तरीके से नई सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं, लगे रहना। ये मतलब फास्ट भी हो गया है, ये देखो तुरंत बंद भी हो गया। नहीं तो पहले तो यार ओपन होने में बंद होने में सब में टाइम लगाता था। मेरे ख्याल से फास्ट हो गया इसका SSD प्रोसेसिंग। घर पे चल के आप रन करके देखेंगे, पुरानी वाली तो नहीं देखी। तो अगर आप आ रहे हो तो भाई एक बार यहाँ पर अगर आपको कुछ मैकबुक रिलेटेड अपडेट कराना है, मैंने तो काफ़ी जगह चेक किया यार, मतलब कि ऑनलाइन में कि आपको अगर अपनी मैकबुक है तो उसको कितने पैसे लगेंगे, तो हर जगह मेरे को 10,000 15,000 बता रहा था। अब यहाँ के हिसाब से मेरे को तकरीबन 2,100 यानी कि 6,000 6,500 में 1 टेराबाइट अपग्रेड हो गई भाई। सस्ता जुगाड़। ND जो भी है मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा एक बार घर पहुंच गया। ये हार्ड ड्राइव हो गई, ये हमने सर। it is you want, right? Yes sir, thank you so much. Yes, huh? The B10 with a 5 terabyte. Yes, 5 terabyte. And how much is the price?
Okay, just wait a minute. ओके ओके don't worry. báo này nha. Đúng rồi. आपको ये गेमिंग वगैरह का है यहाँ पे RAM अपग्रेड करवानी हो, हार्ड ड्राइव अपग्रेड करवानी हो, मेमोरी कार्ड्स भी एक बार चेक कर लेते हैं। सारा हटा दिया यहाँ से। हाँ डू यू हैव सम मेमोरी कार्ड्स आई कैन सी? Memory card. Yeah. Can I check the price? ऐसे थोड़ा सा बात करने के चक्कर में पेपर हटा लो मास्क तो अच्छा नहीं लगता है। जनरली तो 90 for this item. 500. For this is 100 KGA Oh yes. and this is 256. And how much is this? This is 590. Oh, this is 580. Yeah. This is GM Pro. This will very good. Very good. Very good. Dạ. तो ये एक है 500 का, lấy mẫu एक है Trim hay Trim Pro. 370 का, और दोनों है SanDisk के हैं। Dạ rồi của anh là 490.000 anh ha. Em xin số điện thoại của anh ha. क्या बोलते हो भाई? Wanna see more item? ये वाला लें, ये We वाला have लें। Samsung too. अगर ये वाला लेते हैं Rồi của anh là 490 ha. हमारा 7.5 मिलियन में हो जाएगा। 7.5 मिलियन का मतलब 7/21 हाँ, 10,000 25,000 से थोड़ा सा ऊपर जाएगा। ये लेते हैं तो थोड़ा सा और ऊपर जा रहा है। क्या आप बताओ कौन सा लिया जाए, सोचते हैं हम भी। ठीक है ये भी है ना 4.7 मिलियन की तो यही है, पर 2.1 मिलियन का वो है हिसाब किताब, लंबा चौड़ा हिसाब किताब है बस टोटल मिला के। तो देखते हैं, कमेंट्स में बताना कौन सी ली हमने। हाँ भैया, सो फाइनली जो है हमारा लैपटॉप जो है अपग्रेड हो गया, और मिला जुला के बात ये पड़ी कि ये हमने लिया है वेस्टर्न डिजिटल की आपका WD Blue SN 550, जो कि आपका NVMe SSD है, जो कि आपका मैकबुक एयर के साथ बड़े आराम से काम कर सकती है। इसके साथ साथ आपको एक छोटा सा अडेप्टर लगेगा जिसका नाम है सिंटेक अडेप्टर, जो कि आपका SSD M2 NVMe को इसको जो भी है कन्वर्ट करता है। मैं आपके साथ डिटेल्स शेयर कर देता हूं, और साथ साथ हमने अपनी जो है जो एक्सटर्नल है उसको भी अपग्रेड किया है। तो मैंने लिया है ये वेस्टर्न डिजिटल की 5 टेराबाइट की हार्ड डिस्क, और ये है वेस्टर्न डिजिटल ब्लैक। सारा तामझाम करने के बाद भाई साहब अभी हमारा जो लैपटॉप है वो तकरीबन 1 टेराबाइट अपग्रेड हो गया है इंटरनल हार्ड ड्राइव, और जो हमारा टोटल खर्चा आया इंक्लूडिंग ये जो हमारी हार्ड ड्राइव है, उसके बाद जो हमने एक क्या लिया था, कार्ड लिया था, और क्या लिया था, अडेप्टर हो गया। अडेप्टर हमें पड़ा 400 का अडेप्टर, 400 यानी 4 तारीख 12 1250 रुपए का अडेप्टर हमें पड़ा है, सिंटेक अडेप्टर। ये छोटा वाला अडेप्टर है। इसके साथ साथ जो हमें इस हार्ड डिस्क का वेस्टर्न डिजिटल WD Blue SN 550 ये कंपैटिबल है दोस्तों NVMe SSD, और इसकी जो प्राइस हमें वियतनाम में पड़ी, ये पड़ी हमें 2,250,000, यानी कि आपका 7,000 के आसपास हमें ये पड़ी। तो 2-4-2-6 तकरीबन 7,000 के आसपास। तो ये तकरीबन 7-8 में हमारा पूरा काम हो गया, और ये पूरा मिला के जो हमारा तामझाम बना है ना भाई, ये 7,830,000 दौंग का, जो कि तकरीबन आपका 24,000 रुपए के आसपास हमें पड़ा। तो दोस्तों अगर आपको भी अपनी मैकबुक अपग्रेड करानी है, 2017-18 तक का आपका मॉडल है, जिसमें आपकी जो है जो इंटरनल हार्ड ड्राइव है वो रिमूवेबल है, चेंजेबल है, तो आप बड़े आराम से इसे अपग्रेड करा सकते हो। पता कैसे लगेगा? तो बॉस यार अपने किसी भी कंप्यूटर स्टोर में चले जाओ, उनसे बोलो एक बार ओपन करके आपका जो है ना लैपटॉप वो देख लेंगे। 5 मिनट लगता है ओपन करने के लिए, ठीक है। तो हाँ भाई, फिलहाल के लिए तो दोस्तों इतना ही। आशा करता हूं आपको ये वीडियो थोड़ा सा अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, और लगा हो तो प्लीज अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को। नेक्स्ट वीडियो
खासकर इंपॉर्टेंट है दोस्तों। क्यों? बहुत सारे लोग शायद जानते होंगे, नहीं जानते होंगे, वियतनाम जो है टूरिज्म के लिए ओपन हो चुका है भाई साहब, टूरिज्म के लिए भी और काम के लिए भी। तो जो दोस्त हमारे यहाँ पर आना चाहते हैं घूमने के लिए, जो दोस्त हमारे आना चाहते हैं यहाँ पर बिजनेस वीजा पे काम करने के लिए, तो दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। नेक्स्ट वीडियो जरूर देखिएगा, उसमें हम एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। ये सीरीज तो चलेगी जो हमारी वियतनाम मोटर बाइकिंग सीरीज है, इसको तो हम स्टार्ट कर ही रहे हैं। साथ के साथ हमारी जो एक और जो हमारी सीरीज है वो स्टार्ट हो रही है, जिसमें हम बात करेंगे वियतनाम के बारे में, टूरिस्ट और बिजनेस वीजा के बारे में, जॉब्स कैसे लेनी है उसके बारे में, और काफी और चीजें वियतनाम के बारे में हम आपके साथ शेयर करेंगे। तब तक के लिए दोस्तों आप एक काम करो यार, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और स्वस्थ रहो। जय हिंद, जय भारत। Okay, I'll take this. Okay, so Hello. Calisthenic. Yeah, you can. Wrestling. You do arm wrestling? I'm wrestling. I don't think that we can do it. Wrestle with me. Oh, let's try. Yeah? Okay. I'm a YouTuber looking for people to. You're a YouTuber. Wow. We're surprised. What's your name? My name is Raj. Ross? Yes. Okay. Ready? Mom, ready? Ba. Yo. This guy called Footmap. Yeah, Footmap. He doesn't show up. I call Footmap. Footmap, are you listening to me, bro? Big muscle. Oh, yeah. Which hand you want to try? Let's try from left. No, right. Try from right. hand. So you are heavier than me. This is not fair competition. Okay, but I will try. Vietnam, Ando. Yeah.